चलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम सीखेंगे 3x3 रूबिक क्यूब। तो हम अब सीखेंगे 3x3 रूबिक क्यूब कैसे सॉल्व करेंगे, फर्स्ट लेयर, सेकंड लेयर और फिर थर्ड लेयर। तो चलो शुरू करते हैं। तो देखो दोस्तों, सबसे पहले हमें मिडल कलर सिलेक्ट करना होता है। कौन सा भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं सिलेक्ट करता हूँ ऑरेंज, और फिर ऑरेंज का हमें प्लस बनाना होता है, ये ऐसे और ऐसे। तो चलो प्लस बनाते हैं। और इसके पीछे देखो कौन सा भी नहीं है, जाने दो। फिर उसके पीछे होगा ना तो इजी होगा आपको बहुत सॉल्व करने को। ये हमारा हो रहा है प्लस। तो देखो दोस्तों, हमारा प्लस बन गया है। कॉर्नर्स पे ध्यान नहीं देना है, कॉर्नर ऐसे कर देने हैं लगे तो भी। तो देखो दोस्तों, हमारा प्लस बन गया। अब प्लस बन गया ना, हमें प्लस बनते समय हमें ये भी ध्यान रखना है कि हमारा ये भी होना चाहिए, ये भी हमारा होना चाहिए पूरा। तो देखो मेरा भी हो गया। और फिर सीक्वेंस वाइज हमें कॉर्नर लगाने हैं, और कॉर्नर फिर हमारी फर्स्ट लेयर सॉल्व होगी। तो चलो कॉर्नर लगाते हैं। तो देखो ऐसे कॉर्नर्स लगाने हैं, मतलब फर्स्ट लेयर सॉल्व होगी। तो देखो हमारे कॉर्नर्स लग गए, तो हमारा फर्स्ट लेयर सॉल्व हो गया। तो देखो हमारा अब ये ऐसा हो गया। अब हमें सेकंड लेयर सॉल्व करनी है। तो चलो सेकंड लेयर सॉल्व करते हैं। सेकंड लेयर कैसे सॉल्व करने की, अब देखो मैं यहाँ सिलेक्ट करता हूँ, और फिर हमें यहाँ कौन सा कलर लगेगा, ग्रीन येलो। तो फिर ग्रीन येलो देखो यहाँ है, तो फिर यहाँ येलो के ऊपर येलो लाने का, और यहाँ ग्रीन है ना तो उसके ऑपोजिट साइड पे घुमाने का यहाँ, और फिर ये यहाँ करने का, और फिर से वो वहाँ करने का। मतलब ये हमारा ये हो रहा है, पर नहीं, फिर ऐसे करने का, फिर ये नीचे करने का, यहाँ करने का, फिर ये ऊपर करने का, यहाँ करने का, यहाँ करने का। देखो हमारा ये भी हो गया। वैसे ही सारे सॉल्व कर देने हैं। अब ये ब्लू पे ब्लू, या वाइट तो ऑपोजिट साइड पे। देखो लास्ट है। अब ये सिचुएशन तुम्हारी आएगी ना, तो देखो यहाँ भी हम कैसे भी करें तो भी यहाँ नहीं होता, सिर्फ यहाँ। तो फिर ये कैसे करेंगे हम सॉल्व, ये यहाँ करना है। और फिर ये जब तक नहीं होता ना तब तक ये ऐसे ही करते रहना है, यहाँ डबल बार ऐसे। तो देखो ये यहाँ आ गया, ग्रीन के ऊपर ग्रीन, ऑपोजिट साइड पे हो गया। तो देखो अब ये लेयर हमारी सॉल्व करनी है, हमको ये लेयर सॉल्व करनी है। और फिर इसका हमें प्लस बनाना होता है। प्लस हमारा ऑलरेडी प्लस बन चुका है। रुको मैं तुम्हें सिचुएशन बताता हूँ। सबसे पहले आपका ऐसे होगा, वरना एल भी होगा। तो ऐसे है ना, तो फिर उसको आपको एल्गोरिदम्स की ज़रूरत है, एल्गोरिदम्स ये लेयर सॉल्व करने को। तो इसका एल्गोरिदम ये है, देखो फिर एल की सिचुएशन आई होगी, एल। तो फिर एल का क्या करना है, एक राइट साइड पे और एक आपके पास ऐसे रखना है, फिर वही एल्गोरिदम। देखो हो गया। और फिर लाइन की सिचुएशन, प्लस नहीं हुआ, यहाँ और यहाँ ऐसे लाइन रखने की, और
फिर हो गया हमारा प्लस, हो गया। तो फिर हमें फिर ये करना होता है, ये सॉल्व करना होता है, ये ऐसे सारे मिडल ये करने होते हैं। तो फिर देखो हमारे 2 मिडल ऑलरेडी है, एक लेफ्ट साइड पे रखने की और एक आगे, फिर ऐसे करने का एल्गोरिदम। ये देखो सारे सॉल्व हो गए। तो फिर हमें कॉर्नर्स लगाने हैं। फिर इस कॉर्नर्स को कौन सा सही पोजीशन में है ना वो देखना है। कौन सा है, ये है, ये है रेड वाइट ग्रीन, रेड वाइट ग्रीन। ये है रेड ब्लू येलो, रेड ब्लू वाइट, ये नहीं है। रेड ग्रीन येलो, रेड येलो ब्लू, ये भी नहीं है। रेड ब्लू येलो, रेड ग्रीन येलो, ये भी नहीं है। तो फिर ये एल्गोरिदम लगाना है। देखो अब हमारे सारे कॉर्नर सेम हो जाएंगे, नहीं हुए तो फिर से वही एल्गोरिदम लगाओ। फिर छोटा सा एल्गोरिदम है आर डैश यू डैश, आर डैश यू डैश आर डी, तो फिर वही लगाते जाना है। देखो हो गया। हो गया हमारा। तो देखो हमारा क्यूब सॉल्व हो गया। अब हमें तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो। तो बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।